वो अफसाना जिसे अंजाम तक पहुंचाना न हो मुमकिन, उसे एक खूबसूरत सा मोड़ देकर छोड़ना अच्छा। क्या आपको पता है ये शेर किसने लिखा है? अक्सर ऐसा ही तो होता है कि हम शेरो शायरी पढ़ लेते हैं, लेकिन हमें पता नहीं होता कि वो लिखा किसने है। लेकिन मुझे पता है वो किसने लिखा है। ये शेर लिखा है साहिर लुधियानवी जी ने, जो कि एक बेहद ही उम्दा गीतकार और शायर है। उनकी नज़में और गज़लें मैं पढ़ती भी रहती हूँ, क्योंकि कहीं ना कहीं उनकी नज़में मुझे मोटिवेट करती हैं। उनकी एक बहुत ही खूबसूरत नज़्म है, वो सुबह कभी तो आएगी। जी हाँ, वो सुबह कभी तो आएगी, इन काली सदियों के सर से जब रात का आंचल ढलकेगा, जब दुख के बादल पिघलेंगे, जब सुख का सागर छलकेगा, जब अंबर झूम के नाचेगा, जब धरती नगमे गाएगी, वो सुबह कभी तो आएगी। जिस सुबह की खातिर जुग जुग से हम सब मर मर कर जीते हैं, जिस सुबह की अमृत की धुन में हम जहर का प्याला पीते हैं, इन भूखी प्यासी रूहों पर एक दिन तो करम फरमाएगी, वो सुबह कभी तो आएगी। माना कि अभी तेरे मेरे अरमानों की कीमत कुछ भी नहीं, मिट्टी का भी कुछ मोल, मगर इंसानों की कीमत कुछ भी नहीं। इंसानों की इज्जत जब जूठे सिक्कों में न तोली जाएगी, वो सुबह कभी तो आएगी। दौलत के लिए जब औरत की इस्मत को न बेचा जाएगा, चाहत को न कुचला जाएगा, गैरत को न बेचा जाएगा, अपनी काली करतूतों पर जब ये दुनिया शर्माएगी, वो सुबह कभी तो आएगी। और वो सुबह हमें से आएगी, जब धरती करवट बदलेगी, जब पाप घरोंदे फूटेंगे, जब कैद से कैदी छूटेंगे, जब जुल्म के बांध टूटेंगे, उस सुबह को हम ही लाएंगे और वो सुबह हम ही से आएगी। मनहूस समाजी ढांचों में जब जुल्म को न पाला जाएगा, जब हाथ न काटे जाएंगे, जब सर न उछाले जाएंगे, जेलों के बिना जब दुनिया की सरकार चलाई जाएगी, वो सुबह हम ही से आएगी। संसार के सारे मेहनत कश खेतों से मिलों से निकलेंगे, बेघर बेदर बेबस इंसान तारीख बिलों से निकलेंगे, दुनिया अमन और खुशहाली के फूलों से सजाई जाएंगी, वो सुबह हम ही से आएंगी। बेहद ही खूबसूरत ये नज्म है और मैं वाकई इस नज्म से हमेशा मोटिवेट होती रहती हूँ। और उम्मीद करती हूँ कि आपके लिए भी कोई ऐसी नज्म या गज़ल आप पढ़ते होंगे, या फिर कहीं ना कहीं उसे रिमाइंड करते होंगे जो आपको मोटिवेट करती हो। अगर आपके पास भी इसी तरह की कोई नज्म है जिसे आप हमेशा याद करते हैं, तो हमें कॉमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ और द पीके टाइम्स के साथ जुड़े रहें।